जो जो इस वीडियो को देख रहा है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। अरे भैया, लोग ऐसे थोड़ी ना सब्सक्राइब करेंगे। तुम अगर माँ की कसम दोगे तभी लोग सब्सक्राइब करेंगे। अरे नहीं छोटू, हमारे व्यूअर्स तो हमसे बहुत प्यार करते हैं, वो तो हमें दिल से चाहते हैं। और तू देखना, बिना माँ की कसम दिए सब्सक्राइब करेंगे हमारे व्यूअर्स एंड सब्सक्राइबर्स। तो दोस्तों दिखा दो कि आप लोग माँ की कसम देने वालों को नहीं, बिना माँ की कसम देने वालों को ही सब्सक्राइब